Good evening, dear students. Welcome in virtual class 3rd of chemistry. And today's topic is extraction of iron and copper. Till now we studied the metallurgy, conversion, reduction, Elangham diagram, thermodynamics principle used in metallurgy. And today's topic is extraction of iron and copper. So what is the process of this extraction? Concentration of ore, conservation of O2 oxide and reduction to metal oxide to means extraction. This is the process from where we will get the metal. What we get? The metal. So first step, concentration of ore. Second step, conversion of O2 oxide. And third step is reduction to metal oxide. To metal means concentrations, the unwanted impurities removed. Conservation O2 oxide, we convert that ore into metal oxide. Which metal oxide? Now this metal oxide is converted into metal, means we get the metal from this reduction. Understood? We already studied these three processes, but now we are going to study about iron. Now oxide ores means in ore, concentration of ore is done by hydraulic wash. First step is concentration of ore. So which process we use? Hydraulic wash. So we already studied what is hydraulic wash. Second point, this ore is heated in the limited supply of air or in the absence of air. हमने पढ़ा था ना कि limited supply of air or in the absence of air को क्या बोलते हैं? The process is called calcination. Now you can connect with the previous chapters, previous classes. The absence of air and we are heating ore, that is calcination. Through calcination we are getting metal oxide. This one is second step. Third step, this metal oxide is mixed with limestone coke and fed into blast furnace by which oxide is reduced to metal. Now this metal oxide is reduced to metal. Ab kya hoga? This metal oxide is mixed with limestone and coke and will put it in blast furnace. Hum blast furnace mein dal denge jahan in different temperature reactions will go on and will get metal after the reduction of metal oxide. The three points which we have to learn in this is that first, the concentration of ore will take place because concentration of hydraulic ore, why it is taking place? Because oxide ores are involved. Hydraulic wash jo hota hai, concentration hum isme kiska karte hain? Oxide ore ka karte hain. फिर हमने ये भी पढ़ा था कि कैल्सिनेशन भी किनका किया जाता है, इनका किया जाता है जिनमें हमें एब्सेंस ऑफ एयर मिल रही हो. फिर हमें क्या करना होता है, मेटल ऑक्साइड्स को कन्वर्ट करना होता है. वी विल कन्वर्ट मेटल ऑक्साइड इनटू मेटल बाय द रिडक्शन प्रोसेस इन द प्रेजेंस ऑफ लाइम स्टोन एंड कोक एंड विल पुट इट इन ब्लस्ट फर्नस. नाउ यू कैन सी व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ ब्लस्ट फर्नस. फर्स्ट, बर्निंग ऑफ कोक supplies most of the heat required in the process. अब क्या होता है, blast furnace, you can see in your book the diagram of blast furnace, it is on page number 160. This is the diagram कि यहाँ पर जो burning हो रही है ना, इस burning क्या करता है, it's increase the temperature of this blast furnace. और what is the point is that first point is that burning of coke supplies most of the heat requires in the process. अब क्या burn हो रहा है, coke. ये coke burn करके क्या दे रहा है, heat दे रहा है, which is useful for this metal oxide to convert it in metal. Understood? Now the reduction of iron oxide take place at different temperature range. You can see here different temperature rate is there. तो हर एक temperature की range पर, अलग अलग range पर क्या होता है, reduction होता है iron oxides का. Third point, temperature of blast furnace decrease from bottom to top.
नीचे से ऊपर जाने पर इसका टेम्परेचर क्या होता है, कम डिक्रीज होता है, अंडरस्टूड। नेक्स्ट, कार्बन और मोनोऑक्साइड एंड हीट मूव बॉटम टू अपवर्ड्स, क्या नीचे से ऊपर की तरफ क्या होती है, ऊपर जाते हैं, यहां से कार्बन मोनोऑक्साइड और हीट नीचे से ऊपर की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। नाउ आयरन ऑक्साइड्स कमिंग फ्रॉम द टॉप आर रिड्यूस इन स्टेप्स टू FeO। अब यहां से ऊपर से हमने क्या किया है, Fe2O4 डाला है कोक के साथ, वो यहाँ पे नीचे आ रहा है, तो अलग अलग टेम्परेचर से होते हुए नीचे तक आएगा, जिससे अलग अलग स्टेप्स में वो रिएक्शन करेगा और जिससे हमें अलग अलग कंपाउंड्स मिलेंगे, और इस कंपाउंड में लास्ट में हमें क्या मिलता है, FeO मिलता है। क्या मिलता है, FeO। यू कैन सी द रिएक्शन, फर्स्टली दिस Fe2O3 रिएक्ट विद CO एंड इट कन्वर्ट इन Fe3O4, then this Fe3O4 react with CO and it give iron। अब यही Fe2O3 फिर से कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्ट कर रहा है, क्या बना रहा है, आयरन ऑक्साइड। नाउ इट इज कन्वर्टिंग इन आयरन ऑक्साइड, ठीक है। तो हमें समझ में आ गया ना क्या होगा, कि एट लास्ट देयर इज ए एयर एंड ऑक्सीजन एंड हीट इज गोइंग ऑन एंड द टेम्परेचर इज डिक्रीजिंग फ्रॉम बॉटम टू टॉप, और यहाँ पर जब ऊपर से हम लाइम वो स्टोन और ओर के साथ जब ये डालते हैं तो अलग अलग टेम्परेचर पर अलग अलग रेंज पर ये रिएक्ट करता है और अलग अलग आयरन ऑक्साइड्स में कन्वर्ट होता है, अंडरस्टूड। नाउ नेक्स्ट पॉइंट, लाइम स्टोन इज ऑल्सो डिकम्पोज्ड टू कैल्शियम ऑक्साइड विच रिमूव सिलिकेट्स इम्प्योरिटीज ऑफ द ओर एज स्लैग। वॉट आई सेड दैट ओर इज मिक्सड विथ लाइम स्टोन एंड कोर, किसके साथ हो रहा है, ओर मिक्स लाइम स्टोन और कोक के साथ मिक्स हो रहा है, तो लाइम स्टोन हम यूज कर रहे हैं, तो दिस लाइम स्टोन डीकम्पोज्ड मतलब टूट जाता है टू फॉर्म, क्या फॉर्म करता है, CaO विच रिमूव सिलिकेट इम्प्योरिटीज ऑफ ओर। अब इस ओर के अंदर जो सिलिकेट इम्प्योरिटीज हैं उनको हटाता है। अब देखो लाइम स्टोन CaCO3 इक्वल्स टू CaO, इट्स फॉर्म CaO। नाउ दिस CaO रिएक्ट विद सिलिकेट्स एंड फॉर्म स्लैग, ठीक है। ये क्या बनाएगा, स्लैग बनाएगा, जिसको हम इससे सेपरेट कर देंगे, अंडरस्टूड। लास्ट पॉइंट ऑफ दिस प्रोसेस इज दैट एट 900 टू 1500 केल्विन टेम्परेचर रिडक्शन टेक प्लेस, मीन्स अब ये जो आयरन ऑक्साइड है इसका फाइनली रिडक्शन किस टेम्परेचर पर होता है, 900 टू 1500 केल्विन पर, एंड इट्स कन्वर्टेड इनटू मेटल, सो वी गेट मेटल फ्रॉम इट्स ऑक्साइड एंड सेपरेट इट। Three types of terms we can use for iron, that is pig iron. What is pig iron? The iron obtained from blast furnace contains about 4% of carbon. The iron in which 4% of carbon and many impurities are there, this is called pig iron. Pig iron kaun sa hota hai? Jisme 4% कार्बन की प्रेजेंस हो और अनदर इम्प्योरिटीज इज ऑल्सो प्रेजेंट, दैट इज कॉल्ड पिग आयरन, एंड दिस कैन नॉट बी मोल्डेड इन एनी शेप, दिस कैन बी मोल्डेड इन इनटू एनी शेप, इसको हम किसी भी शेप में मोल्ड कर सकते हैं, दैट इज पिग आयरन। नेक्स्ट कास्ट आयरन, कास्ट आयरन कंटेन 3.5% ऑफ कार्बन एज इम्प्योरिटी, कास्ट कार्बन में क्या होता है 3.5% कार्बन अभी भी होता है एज अ इम्प्योरिटीज। व्रट आयरन इज द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन, बट द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन इज व्रट आयरन। नाउ द सेकेंड पॉइंट इज एक्सट्रैक्शन ऑफ कॉपर, अब वी आर टॉकिंग अबाउट एक्सट्रैक्शन ऑफ कॉपर, ठीक। सो कंसंट्रेशन ऑफ कॉपर ओर इज डन बाय फोर्थ फ्लोटेशन प्रोसेस, दिस फोर्थ फ्लोटेशन प्रोसेस इज रिलेटेड टू सल्फाइड ओर, इट मीन्स कॉपर इज हैविंग सम काइंड ऑफ ओर्स इन विच सल्फाइड ओर आर प्रेजेंट, मीन्स फ्रॉम सल्फाइड ओर वी विल गेट कॉपर, अंडरस्टूड। सो फोर्थ फ्लोटेशन प्रोसेस विल डू कंसंट्रेशन, सेकेंड पॉइंट, देन दिस ओर इज हीटेड इन द प्रेजेंस ऑफ एयर, वी आर डूइंग हीटिंग इन द प्रेजेंस ऑफ एयर, हीटिंग किसकी प्रेजेंस में हो रही है, एयर, तो प्रेजेंस आ गया, इट मीन्स ये क्या हो गया, रोस्टिंग, अंडरस्टूड। तो विच गिव्स मेटल ऑक्साइड ऑफ कॉपर। एक चीज और,
सल्फाइड ओर की हमेशा क्या होती है, रोस्टिंग होती है, विल डू रोस्टिंग ऑफ सल्फाइड ओर, दिस वी ऑलरेडी क्लियर इन प्रीवियस वीडियोज. ओके, दिस कॉपर ऑक्साइड इज हीटेड विथ कोट विच रिड्यूस इट इन कॉपर. अब ये कॉपर ऑक्साइड बन गया, मीन्स वी हैव डन कंसनट्रेशन, आफ्टर कंसनट्रेशन वी गॉट दी मेटल ऑक्साइड, नाउ दिस मेटल ऑक्साइड इज रिड्यूस्ड टू इट्स कॉपर विद दी हीटिंग और विद दी हीटिंग एंड इन द प्रेजेंस ऑफ कोक. कॉपर इज प्रोड्यूस इन द फॉर्म ऑफ कॉपर मैट. अब जो कॉपर बन रहा है वो किस फॉर्म में बनता है, कॉपर मैट. और कॉपर मैट क्या होता है, द कॉम्बिनेशन ऑफ Cu2S एंड Fe(S). किसके फॉर्म में, Cu2S एंड Fe(S), इन दोनों को हम कॉम्बिनेशन में क्या बोलते हैं, कॉपर मैट. नाउ यू कैन सी द रिएक्शन, CuFeS2 प्लस O2 इक्वल्स टू Cu2S प्लस Fe(S) प्लस O2. अब इसको हमने Cu2S को ले लिया, ऑक्सीजन से रिएक्ट करा तो इसने क्या बनाया, कॉपर ऑक्साइड. इसी तरीके से इस कॉपर ऑक्साइड ने कार्बन से रिएक्ट करके बनाया कार्बन मोनोऑक्साइड एंड कॉपर, यानी कि विल गेट दी कॉपर, हमें कॉपर मिल गया. अगर ये दोनों एक साथ रिएक्ट करते हैं तो भी हमें इस तरीके से रिएक्शन मिलती है. Now, what happened? You can see that there is FeS is also involved in the reaction, FeS2. So we are getting FeS, है ना? Iron also we are getting. So in actual process, ore is heated in revertory furnace after mixing with silica. Silica मिलाकर हम इसको heat करते हैं ताकि ये जो हमें iron sulfide मिला है ना, ये iron oxide में convert होगा और ये iron oxide, this iron oxide will react with silicates and form slag. और इस slag को हम क्या कर लेंगे, अलग कर लेंगे. ठीक है, लास्ट पॉइंट ऑफ दिस टॉपिक इज द सॉलिडिफाइड कॉपर ऑब्टेन्ड हैज ब्लिस्टर अपीयरेंस ड्यू टू इवोल्यूशन ऑफ SO2 एंड सो इट्स कॉल्ड ब्लिस्टर कॉपर. इट मीन्स इस प्रोसेस से, ये रेवरेटरी प्रोसेस से जो हमें कॉपर मिलता है वो कौन सा होता है, ब्लिस्टर कॉपर. दैट्स इट. यू कैन मेक योर नोट्स प्रॉपरली एंड डू रिविजन विद NCERT ओनली. थैंक यू.